फिरंग की भी बहुत ही जबर खान जिस मुल्क में तेरे जैसे समीर फरोश हो। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के नामवर खबर अदाकार इसमाइल शाह ने 22 मई उन्नीस को सूबे बलोचितान के शहर पिशीन के करीब वाक़ एक कस्बे कली करबला में आंख खोली उनका ताल्लुक सैयद गराने से था जो मकबूजा कश्मीर से हिजरत करके पहले अफगानिस्तान और बाद में बलोचिस्तान में आबाद हुआ उन्होंने पिशीन ऐसी मैट्रिक और कोटा ऐसी इंटरमीडिएट तक तालीम हासिल की उन्हें बचपन से ही अदाकारी का शौक था और यही शौक उन्हें पहले रेडियो पाकिस्तान कोयटा और फिर पीटीवी कोयटा ले गया इस्माइल शाह ने अपने फनी सफर का आगाज 1975 में पीटीवी कोयटा मरकज से नशर होने वाले एक बलोची ड्रामे से किया उनका पहला उर्दू टीवी प्ले रेगबान था जो कि 1980 में टेलीकास्ट हुआ इसी साल उन्हें पीटीवी कराची सेंटर से पेश की जाने वाली तारीखी ड्रामा सीरियल शाहीन में एक अहम किरदार के लिए मुंतब कर लिया गया ड्रामा सीरियल शाहीन नावल निगार नसीम इजाजी के शाहीन से शूज थी इस ड्रामे में बदर बिन मुगैरा का चैलेंजिंग रोल करके इसमाइल शाह रातों रात शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच गए और उन्हें फिल्मों के ऑफर्स आने लगी इस्माइल शाह ने उन्नीस में हिदायतकार मुमताज अली खान की उर्दू फिल्म बागी कैदी से फिल्मी दुनिया में कदम रखा एक्शन और थ्रिल से भरपूर ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कामयाब रही और इस फिल्म की कामयाबी ने उन पर लॉलीवुड के दरवाजे खोल दिए नवे की दिहाई में जब भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में बतौर डांसिंग हीरो अदाकार गोविंदा और मिथन चक्रवर्ती के चर्चे थे तो ऐसे में पाकिस्तान के मरूफ डायरेक्टर हैदर चौधरी ने इस्माइल शाह को पंजाबी फिल्म दुलारी में बतौर डांसिंग हीरो मुतारिफ करवाया इस फिल्म की हीरोइन सितारा थी उन्नीस में बनने वाली फिल्म दुलारी सुपरहिट साबित हुई इस फिल्म में शानदार परफॉर्मेंस ने इस्माइल शाह को अवामी मकबूलियत के सबसे ऊंचे पायदान पर खड़ा कर दिया इसमाइल शाह उन्नीस में रिलीज होने वाली उर्दू फिल्म लव इन नेपाल में लिजेंडरी अदाकारा शबनम और मारूफ अदाकार इजहार काजी के बेटे के रूप में जलवागर हुए और उमदा परफॉर्मेंस पेश की डायरेक्टर हैदर चौधरी की रूमानी नगमाती और देवमालाई कहानी पर मबनी फिल्म नाचे नागिन में वो फिल्म स्टार नादिरा के हीरो थे इस फिल्म में उनकी लाजवाब अदाकारी और शानदार डांस परफॉर्मेंस ने उन्हें पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का पहला डांसिंग हीरो बना दिया 25 सितंबर उन्नीस को रिलीज होने वाली फिल्म नाचे नागिन ने मुल्क भर में कामयाबी के झंडे गाड़ दिए फिल्म बागी कैदी से लेकर फिल्म गॉड फादर तक इस्माइल शाह का फनी कैरियर महज आठ बरस पर मुहित रहा लेकिन इन आठ बरसों में उनकी नाकाबिल फरामोश किरदार निगारी ऐसी आरास्ता फिल्मों की तादाद कमो बेश सतर है जिनमे उन्नीस उर्दू 25 पंजाबी 6 पश्तो और 20 डबल विजन फिल्में शामिल हैं। बतौर एक्टर इसमाइल शाह की पहली फिल्म सोने की तलाश थी लेकिन नुमाइश के लिहाज से उनकी पहली फिल्म बागी कैदी थी जो 7 अगस्त उन्नीस को रिलीज हुई उनकी कामयाब फिल्मों में लव इन नेपाल लेडी स्मगलर बागी कैदी जोशीला दुश्मन मनीला के जांबाज किराए के कातिल और वतन के रखवाले शामिल है ये बात काबिल है की फिल्म स्टार इसमाइल शाह के हिस्से में मुतद ऐसी फिल्में आईं जो माजी की फिल्मों का रीमेक थीं लेकिन उन्होंने इन फिल्मों में माजी के फनकारों के अदा करदा कैरेक्टर्स को बड़ी खुशभी से निभाया उनकी पहली फिल्म बागी कैदी फिल्म अजब खान का रीमेक थी जिसमे इसमाइल शाह को माजी के मकबूल अदाकार सुधीर के कैरेक्टर को अदा करने की जिम्मेदारी मिली इस फिल्म में उन्होंने बड़ी मेहनत और महारत के साथ इस किरदार को निभाया इसमाइल शाह अपनी चंद इब्तायी फिल्मों के बाद फिल्म की तवज्जो का मरकज बन गए और उन्होंने अपनी शानदार परफॉर्मेंस और जबरदस्त डांस की बदौलत फिल्म बीनों को अपना गर्विदा बना लिया इस्माइल शाह ने अपने फिल्मी सफर के दौरान उस वक्त की हीरोइंस के साथ बतौर हीरो परफॉर्म किया जिनमें अदाकारा बाबरा शरीफ शबनम रीमा नीली मदीहा शाह नादिरा और शाहिदा मिन्नी काबिल है इसमाइल शाह मेहनत और लगन के साथ अपनी फनी मुसाफिर तय करते हुए आगे बढ़ रहे थे लेकिन जिंदगी ने उनसे वफा न की और वो उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे को सिर्फ तीस साल की उम्र में हरकत कल बंद होने के बायस कोयटा में चल बसे पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के खूबरू हीरो की अलमनाक मौत ने उसके लाखों मद्दाहों को सोगवार कर दिया इस्माइल शाह के इंतकाल के वक्त उनकी आखिरी फिल्म गॉड फादर सेनेमा में नुमाइश पजीर थी इस फिल्म में माजी की मारूफ अदाकारा नैयर सुल्ताना ने उनकी माँ का रोल अदा किया था इस्माइल शाह की वफात से दो रोज कबल अदाकारा नैयर सुल्ताना भी इस जहाने फानी से कूच कर गयी इस मौके पर बाज अखबार ने सुर्खी लगाई के माँ के बाद बेटा भी चला गया अदाकार इसमाइल शाह इस, इस दुनिया से चले गए लेकिन वो अपने फन के जरिए अपने चाहने वालों के दिलों में हमेशा जिंदा और ताबिंदा रहेंगे